हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल प्रियंका ब्लॉग एंड कुकिंग। आज मैं अपने किचन में बनाने जा रही हूँ बहुत ही फटाफट से बन जाने वाली बहुत ही टेस्टी सी सब्जी। इतनी जल्दी बन जाती है ना कि आप इसको अर्ली मॉर्निंग बच्चों के टिफ़िन में या फिर हस्बैंड के टिफ़िन में भी बना सकते हैं, या फिर अगर आपके घर में शॉर्ट नोटिस पे कोई मेहमान आ रहे हैं तो उनको भी बना करके खुश कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसका नाम है मटर मशरूम की रेसिपी। तो चलिए बिना देर किए अपनी ये रेसिपी बनाना हम स्टार्ट करते हैं। पर हाँ, आगे बढ़ने से पहले ना, अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो फटाफट से इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि इसी तरीके की यम्मी रेसिपीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर कर सकूं।